एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल यूएमबी न्यूज में। अभी तक की बड़ी अपडेट निकल कर आई है। आपको बता दें, मौसम विभाग ने 15 दिनों के लिए मौसम का पूर्व अनुमान जारी किया है। पूर्व अनुमान के मुताबिक 10 जुलाई से उत्तर प्रदेश में मानसून से फिर से सक्रिय होने की संभावना है। स्थानीय मौसम विभाग निदेशक जेपी गुप्ता के अनुसार राजधानी लखनऊ समेत आसपास के जिलों में बारिश देखने को मिल सकती है। बंगाल की उत्तरी पश्चिमी खाड़ी और उड़ीसा व पश्चिम बंगाल के आसपास के तटीय क्षेत्रों पर एक चक्रवाती परिसंचरण बना हुआ है। मौसम विभाग के अनुसार बंगाल की खाड़ी से निकलने वाली नम पूर्वी हवाएं धीरे धीरे पूरे भारत में फैल जाएंगी और 10 जुलाई तक पंजाब और उत्तरी हरियाणा को कवर करते हुए उत्तर पश्चिमी भारत में पहुंच जाएंगी। इसकी वजह से 10 जुलाई से उत्तर प्रदेश में काफी बारिश हो सकती है। 12 जुलाई तक मौसम इसी तरह बना रहेगा। मौसम विभाग ने लखनऊ, बाराबंकी, बलरामपुर, गोंडा, बस्ती, श्रावस्ती, अयोध्या, सुल्तानपुर, अम्बेडकर नगर, सिद्धार्थनगर, गोरखपुर, संत कबीर नगर, महाराजगंज, कुशीनगर, देवरिया, आजमगढ़, मऊ, बलिया, गाजीपुर, जौनपुर, हमीरपुर, बांदा और फतेहपुर में बारिश की संभावना जताई है। मौसम विभाग ने यूपी के इन जिलों में 10 से 12 जुलाई को भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। आपको बता दें 10 जुलाई को आगरा, मथुरा के लिए ब्लू अलर्ट जारी किया है। वहीं सहारनपुर, शामली, मुजफ्फरनगर, बिजनौर, मुरादाबाद, रामपुर, बरेली, हाथरस, फिरोजाबाद, इटावा, जालौन, झांसी, हमीरपुर, महोबा, बांदा, चित्रकूट, कौशाम्बी, प्रयागराज, मिर्जापुर, सोनभद्र में कई क्षेत्रों में बारिश का अनुमान है। 11 जुलाई को बिजनौर, मुरादाबाद, रामपुर, बरेली, सहारनपुर, पीलीभीत, हमीरपुर और लखीमपुर खीरी में ब्लू अलर्ट जारी किया है। अन्य जिलों में 1-2 स्थानों पर वर्षा का अनुमान है। 12 जुलाई को सहारनपुर, शामली, मुजफ्फरनगर, बिजनौर, रामपुर में ब्लू अलर्ट जारी किया है। सभी जगह बारिश का अनुमान है और बागपत, मेरठ, गाजियाबाद, हापुड़, अमरोहा, संभल, बरेली, पीलीभीत, शाहजहांपुर, लखीमपुर खीरी और बहराइच, श्रावस्ती कुछ स्थानों पर ही बारिश होगी। आने वाले दिनों में मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, गोवा, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटक और केरल में भारी बारिश हो सकती है। वहीं बीते कई दिनों से पूर्वोत्तर भारत के इलाकों में हो रही बारिश में कमी दर्ज हो सकती है। हालांकि वर्षा का दौर जारी रहेगा। उत्तर पश्चिमी भारत के जिन जिलों में अभी तक मानसून नहीं पहुंचा है, वहां भी शनिवार को बारिश हो सकती, गतिविधियां जारी हो जाएंगी और जल्दी मानसून पूरे भारत में कवर कर लेगा। तेज हवा और बादलों की आवाजाही के चलते लखनऊ समेत उत्तर प्रदेश के 12 से ज्यादा जिलों में पड़ रही भीषण गर्मी से राहत मिली है। मौसम निदेशक जेपी गुप्ता ने बताया कि शुक्रवार और शनिवार को पूर्वांचल और अवध के 6 और वेस्ट यूपी के 10 जिलों में हल्की बारिश की उम्मीद है। मौसम का ये मिजाज अगले 4 से 5 दिनों तक बना रहेगा। इससे ये उम्मीद की जा रही है कि लोगों को आने वाले दिनों में चिपचिपी गर्मी से राहत मिल सकती है। लखनऊ समेत बीते 2 हफ्तों से भीषण गर्मी पड़ रही है। इस दौरान कई बार पारा 40 डिग्री तक पहुंच गया। हवा और बादलों के चलते तापमान में गिरावट आई है। इस दिन बीच बीच में तेज धूप और हवा में नमी की मात्रा बढ़ने से उमस भरी गर्मी से राहत मिली है। बीते दिन लखनऊ अधिकतम तापमान 35 डिग्री सेल्सियस रहा, जो अधिकतम सामान्य से मामूली कम है। भारत मौसम विभाग IMD के मुताबिक अभी तक मानसून की उत्तरी सीमा बाड़मेर, भीलवाड़ा, धौलपुर, अलीगढ़, मेरठ, अंबाला और अमृतसर से होकर गुजर रही है। हालांकि इसमें बदलाव के आने की प्रबल संभावना है। स्काईमेट वेदर की रिपोर्ट के मुताबिक मानसून की उत्तरी सीमा पश्चिमी उत्तर प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान और दिल्ली के हिस्सों में 10 से 12 जुलाई के बीच पार कर सकती हैं। इस वजह से इन इलाकों में बारिश की गतिविधियां तेजी से आएगी। और आज की जानकारी बस यहीं तक। मिलते हैं एक नई अपडेट के साथ। मौसम की ताजा खबर पाने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद।